नमस्ते दोस्तों, मैं संजना स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल फ्रेम योरसेल्फ में। आशा है आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। तो आज हम आपके लिए एक ऐसा अभ्यास लेके आए हैं जिसमें कि अगर आपको छींक आने की समस्या है, यानी कि अगर आप सुबह उठते हो और उठते ही छींकने लगते हो, तो उसमें यह अभ्यास बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा एंड प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर एंड हिट द बेल आइकन। और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका नेम आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा छींक आने की समस्या है, यानी सुबह उठते ही आप छींकने लगते हो और कंटिन्यूसली छींकते ही रहते हो, कम से कम 10 मिनट के लिए या फिर थोड़ी थोड़ी देर पे आप छींकते ही रहते हो, तो आपको सुबह उठते ही सबसे पहले यह अभ्यास करना है। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो अपने फेस पे आप मॉइस्चराइज़र या फिर जो भी ऑयल आप यूज़ करते हो अपने फेस के लिए वो लगा सकते हो। और सिंपली आपको करना ये है, सबसे पहले अपने 2 फिंगर्स इस तरह से फिंगर्स को निकालेंगे और अपने नोज़ के जस्ट साइड में रखेंगे इस तरह से यहाँ पे, और इसको सबसे पहले सर्कल बनाएंगे क्लॉकवाइज 10 टाइम्स, देन 10 टाइम्स एंटी क्लॉकवाइज। इस तरह से मूवमेंट करते रहना है। रिलैक्स। इसको रिपीट करेंगे एक और बार। अच्छे से फिंगर्स से प्रेस करके मूव करते रहना है। 10 क्लॉकवाइज, देन 10 एंटी क्लॉकवाइज। देन उसके बाद अब आपको ऐसे थंब को निकालना है अपने और यहाँ पे रखना है जहाँ पे अभी आपने सर्कल बनाया था, उसको इस तरह से प्रेस करना है थंब को, और नाउ इस तरह से मसाज देना है अच्छे से अपने चीक्स को, अपने नोज के साइड्स को अच्छे से मसाज देंगे इस तरह से। इस तरह से कम 5 टाइम्स करेंगे और फिर से फिंगर्स को लेंगे और अब जहाँ पे आपने इस तरह से मसाज है उसके जस्ट नीचे करेंगे मसाज, यहाँ पे क्लॉकवाइज देन एंटी क्लॉकवाइज 20 टाइम्स करेंगे। नाउ अगेन थंब को निकालेंगे और इस तरह से ऊपर से पूरा नीचे की तरफ लेके जाएंगे और पूरा मसाज देंगे। इस तरह से भी आपको 5 टाइम्स कम से कम करना है। अगर सुबह उठते ही आप यह अभ्यास करते हो तो धीरे धीरे आपको छींक आने की समस्या, सुबह उठते ही छींक आने की समस्या जो है धीरे धीरे कम होती जाएगी और आपको इसका काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेगा। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर एंड हिट द बेल आइकन। और आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं जिसका यूज़रनेम आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगली वीडियो में।